कला कोई भी चीज़ नहीं होती, ये तो सिर्फ एक तरीका है। सो फ्रेंड्स, इफ आई हैड माई लाइफ टू लिव ओवर अगेन, आई वुड हैव मेड अ रूल टू रीड सम पोएट्री एंड लिसन टू सम म्यूजिक एटलीस्ट वंस एवरी वीक। एंड सर, व्हाट अबाउट दीज स्टैचूज? तस्वीर एक कविता है जिसके कोई शब्द नहीं होते। By different artists. Okay. These two are the same artists. Hey guys, अब दिल्ली के क्या ही कहने, दिल्ली ही तो एक ऐसी जगह है जहाँ पर आपको 28 स्टेट का कल्चर और 28 स्टेट के लोग आपको एक ही जगह देखने के लिए मिल जाते हैं। तभी तो इसको मिनी इंडिया बोला जाता है, क्यों ही ना इसको मिनी इंडिया बोला ही जाए। सो फ्रेंड्स, मैं हूँ दिल्ली में और दिल्ली में ही एक ऐसी जगह है जिसको हार्ट ऑफ कैपिटल बोला जाता है, जो अपने जॉर्जियन आर्किटेक्चर के लिए बहुत ही फेमस है। सो प्लीज़ वेलकम टू द हार्ट ऑफ द कैपिटल कैनॉट प्लेस, लेट्स गो। शोरूम्स के लिए बहुत ही फेमस है। यू नो व्हाट, वर्ल्ड के टॉप 20 में इज द 17th रैंक है जो यह वर्ल्ड कमर्शियल रिटेल शॉपर स्पॉट में माना जाता है। सो फ्रेंड्स, प्लीज वेलकम टू धूमिनल गैलरी, विच इज रियली ओल्डेस्ट गैलरी इन इंडिया। इट्स रियली एस्टैब्लिश्ड इन 1920s, सो प्लीज कम। धूमिमल आर्ट गैलरी, फर्स्ट आर्ट गैलरी इन इंडिया, which is established by Ram Babu Jain in 1936. Dhuminal Art Gallery was initially the stationery shop for artists in 1940s. In 1946, Dhumimal Art Gallery became the prominent place where Ram Babu used to organize group shows of artists. So friends, please welcome to India's oldest gallery. It's in Dhuminal Gallery, which is really established in 1920s. So please come, let's go. बेसिकली धूमिमल आर्ट गैलरी जो है वो प्रमोट करता है इंडिया की कंटेम्प्रेरी आर्ट को। द गैलरी हैज वन ऑफ द मोस्ट एनवाइबल आर्ट कलेक्शन। भारत पूरे विश्व में अपने कल्चर, अपनी पेंटिंग्स और अपने म्यूजिक के लिए बहुत ही फेमस माना जाता है। इंडियन आर्ट कंसिस्ट ऑफ वैरायटी ऑफ आर्ट फॉर्म्स इंक्लूडिंग पेंटिंग, स्कल्पचर्स, पॉटरी एंड टेक्सटाइल आर्ट्स। बट जो भी है, यू नो, बहुत ही मस्त है, बहुत ही ऑसम गैलरी है। आप जब भी सीपी आएँ तो धूमिनल आर्ट गैलरी में ज़रूर विजिट करें, बहुत ही ऑसम है।
and I'm the third generation here. The gallery was started by my grandfather in 1936, and then it was taken over by my father, Mahendra Jain, and now it's me. And sir, what about this painting? So this painting is basically an abstract painting, and the artist has called it Stone Emotions. Okay. He's tried to give it a texture of the stones with the marble powder. Okay. It's an oil painting otherwise. And when you see the forms, you'll start discovering emotions out of those stones. Like you'll see a face here, face of a woman, here, yeah. A man there. Okay. He's tried to create, romanticize it a bit. You'll see a tree, the nature otherwise. So it's basically through the stillness of life, you figure out feelings. This painting is, just creating emotions and feeling of this indulgence of these paintings are. Right. The emotions came out. It's yeah. Look like a... How you relate to the form. Maybe somebody else sees it at a different yeah. form altogether. Okay. Like this one also looks like a face. This also looks like a hand. And sir, what about these statues? These are sculptures basically done by different artists. Okay. These two are the same artist. So this was basically from an exhibition called Portrait of an Artist, how the artist sees within himself or herself. Okay. We have tried to get their portrait on the sculpture. Okay. This one is very unique. So it's basically what he's feeling inside his mind, and that is what is coming out of his mind. Okay. Whatever you one person thinks is what his actions are. Okay. So he is very childlike, and he wanted it to be like okay. childish nature, and this was the reason he prepared this type of statue. Yeah. Yeah. Okay. Friends, whenever you visit CP, please try to visit art gallery, the oldest art gallery in India. बहुत ही पुरानी है, बहुत ही मस्त है, यूनिक है. Your visit is really worth it. There is no doubt. So आप जब भी आएं तो यहाँ जरूर visit करें. So friends, इसी gallery का एक और partition है, वहाँ पर चलते हैं और देखते हैं वो कैसा है. Let's go. This picture I recognize as Himayu's tomb का picture है. आप देखो देख सकते हैं. ये Himayu tomb का portion है. सारे old pictures हैं, पुराने time की pictures हैं. So friends, I think look at this picture. ये बंगला साहिब के picture है और पानी में night में वो lightning के बाद कुछ ऐसा दिखाई देता है. तो ये उसका उन्होंने एक portrait बनाया हुआ है. ये भी ऐसा ही है. So friends, ये था हमारा art gallery. तो प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कीजिए कि आपको ये कैसा लगा. सो फ्रेंड्स, क्या आपको पता है कि इंडिया की जो सीपी है, यानी कि किनॉट प्लेस जो है, वो पूरे वर्ल्ड का टॉप 20 का 17th रैंक करता है
रिटेल शॉपर स्पॉट में, जहाँ पर आपको बहुत सारे क्लासी शोरूम, बहुत सारे ब्रांडेड शोरूम आपको मिल जाएंगे। अगर आप बहुत ही यूज्ड टू हैं ब्रांडेड शॉपिंग के लिए तो आप यहाँ ज़रूर विजिट कर सकते हैं। अगर आप बजट शॉपिंग के लिए भी, यहाँ की स्ट्रीट मार्केट है, पालिका मार्केट है, जनपद मार्केट है, आप यहाँ पर विजिट कर सकते हैं। सो लेट्स गो, हम देखते हैं। सो फ्रेंड्स, सीपी के इल्यूजन ऑफ म्यूजियम को मैं ऑलरेडी एक्सप्लोर कर चुकी हूँ। मैंने आई बटन में ऊपर लिंक दे दिया है, आप वहाँ पर जाके क्लिक करके मेरी इस वीडियो को वहाँ पर देख सकते हैं। म्यूजियम ऑफ इल्यूजन के जस्ट साइड में वेंगर्स है। अगर आपने सीपी आगे वेंगर्स के पेस्ट्रीज नहीं खाया तो आपने कुछ नहीं खाया। लेट्स गो, हम ट्राई करते हैं ये कैसे हैं। लेट्स चेक इट आउट। Wenger's Cakes and Pastry. Wenger's was established in the year of 1924 as a catering outfit for the British troops stationed in Delhi. मैं आपको यहाँ पर बता दूँ, इट्स अ वेरी ओल्ड शॉप इन इंडिया और दिल्ली ऑल्सो। इट्स एस्टैब्लिश इन 1920s। बहुत ही पुरानी शॉप है, बहुत ही फेमस है। आप जब भी आए यहाँ पर जरूर विजिट करें और इसको जरूर यहाँ पर ट्राई करें। द लीगेसी ऑफ फाइन बेकिंग कंटिन्यूस सिंस 1926। सो फ्रेंड्स, बेसिकली ये अपने स्विस कन्फेक्शनरी के लिए बहुत ही जाना जाता है। तो फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे बहुत ही डिलीशियस हेजलनट शॉक्स क्रैकलिंग ऑर्डर करने जा रही हूँ, जो देखने में बहुत ही सुंदर है, खाने में भी बहुत ही सुंदर है। तो लेट्स चेक इट आउट विद मी। तो वो कुछ ऐसा है, ये आई ऑर्डर्ड दिस वन। सो फ्रेंड्स, आई एम गोइंग टू ट्राई अ हेजलनट शेक्स क्रैकलिंग है, देखते हैं ये कैसा है खाने में। सो आई एम जस्ट गोइंग टू ट्राई। इतना ऑसम है, इतना डिलीशियस है, बहुत ही ज़्यादा। ऐसी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट की शॉप पर जो एस्टैब्लिश हुई थी 1920s में। हम ही आगे ऑनर से बात करते हैं, देखते हैं इसमें क्या क्या है और कैसे उनका पैशन एक प्रोफेशन में चेंज हुआ। सो लेट्स कम विद मी एंड चेक इट आउट। हेलो सर। सो फ्रेंड्स, हम बात करते हैं, देखते हैं, आप देख भी सकते हैं ये। म्यूजिक ऑफ इंडिया इज सेड टू बी वन ऑफ द ओल्डेस्ट अनब्रोकन म्यूजिकल ट्रेडिशन इन द वर्ल्ड। बेसिकली आपने देखा कितनी खूबसूरती से यहाँ पर म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स को बनाया जा रहा है। यहाँ पर कोई आर्टिफिशियल इंस्ट्रूमेंट्स नहीं सेल होते हैं। मीन्स आप देखो कितने प्यार से और कितने तरीके से उसको मेंटेन किया जा रहा है, उसको बनाया जा रहा है। यहाँ इस शॉप के जो ऑनर हैं वो खुद इसको मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, आप देख सकते हैं मेरे जस्ट पीछे। तो चलिए हम उनसे थोड़ा सा बात कर लेते हैं, हम उनसे जान लेते हैं।
This music store, he was started in 1920 by my grandfather, Pandit Rikhiram, and later joined by my father, Pandit Bishandas. And both of them, they had a store in Lahore. And after partition, 1947, they decided to move to New Delhi. And this place, this location is since 1947. Okay. And we have been serving music world for past 102 years. 102 years? Yes. It's in so amazing period, you know. Or, sir, I want to know that this is your passion. Music is your passion. Of course, without passion, you are not going to be in this field. Okay. So you have to have that passion running in your blood. So, हाँ यहाँ पे ऐसे यहाँ पे अंगूठा रखिए और ऐसे क्लॉ बनाइए अब इस पे वेट देना है ताकि ये इससे नहीं पकड़ना है इससे प्रेशर देना हाँ, okay. आपने कभी और कोई म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाया है कभी नो कभी नहीं ट्राई किया है तो फ्रेंड्स ये जो मेरे हाथ में आप सितार देख रहे हैं दिस ब्यूटीफुल सितार इज मेड अप बाय अजय शर्मा ग्रैंडसन ऑफ रिकी राम नहीं पता था एक्चुअली कि ये इसको इस तरह से लाइक एल्बो और ये सारी चीजें ऐसे ये मतलब पोजीशन लेफ्ट हैंड फ्री होना चाहिए आपका बजाने के लिए लेफ्ट हैंड फ्री होना चाहिए संतूर बोला जाता है सितार है ना सितार सितार जो होता है ये वीणा है एक एक तरह की वीणा वीणा हां सरस्वती के पांच जी सितार है और संतूर क्या होता है संतूर होता है जो 100 तारों वाला जो होता है संतूर अच्छा वो स्टिक से बजाते हैं I never try this. Thank you. So friends, ये था हमारा oldest musician gallery. So please मुझे comment section में comment कीजिए कि आपको ये कैसा लगा और वो जो सितार मैंने बजाया और उससे पहले जिन्होंने बजाया please मुझे जरूर comment कीजिए कि वो आपको उसका music कैसा लगा. Thank you. पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा उसको सब्सक्राइब कीजिए और मुझे आप अपने सजेशन देते रहिए खुश रहिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए थैंक यू